कल्लू, क्या हो रहा है? क्या कर रही है कल्लू? खाना इधर है। खाना खा रही है। कल्लू, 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 क्या हुआ कल्लू? थक गई? कालू, थक गई? क्या कर रही है कल्लू? कीड़ा परेशान कर रहा है। कल्लू, क्या हुआ कल्लू? तुम्हें कीड़ा परेशान कर रहा है। नहीं पकड़ पाएगी कालू। बेटा नहीं पकड़ पाएगी। तुम क्यों परेशान हो रही हो? नहीं पकड़ पाएगी बेटा। पकड़ाया? कालू, कुछ तो बोलो। कुछ तो बोल कालू, पकड़ाया? कितना परेशान है ये। इसको कीड़ा चाहिए। अरे तुम्हें कीड़ा क्यों मारना है? क्यों कीड़ा मारना है? कीड़ा क्यों मारना है कालू? कल्लू, किधर किधर जा रही है तुम? कीड़ा को क्यों मारना है? अरे बताओ तो, कीड़ा को क्यों मारना है? आज कीड़ा पकड़ के रहेगी। आज कीड़ा पकड़ के रहेगी कल्लू। थक गई? थक गई? थक गई? थक गई ना?
आज कल्लू कीड़ा मारेगी। आज कल्लू छोड़ेगी नहीं कि मार के रहेगी। ये तो बहादुर बच्ची है, बहादुर बच्ची है ना कल्लू। मारो मारो मारो, जल्दी मारो। एक कीड़ा 1 घंटा से कल्लू को परेशान करके रखा है। कल्लू छोड़ेगी नहीं, मार के रहेगी, है ना बेटा? मार के रहेगी ना कालू? ओ बेटी, मार के रहेगी। आज कीड़ा को मार देगी बेटा। चलो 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 चलो, स्टार्ट हुआ, मारो मारो मारो। स्टार्ट हो बेटा, शुरू करो, मारो। वेरी गुड, मारो मार मार कालू मार। सौ कीड़ा पर कालू है एक भारी। मार कालू। मारो कालू, थक गई। किधर गया कीड़ा? कालू किधर गया कीड़ा? कीड़ा किधर गया बेटा? कालू कालू ढूंढ रही है, नहीं मिल रहा है, ढूंढ रही है।